जय हिंद साथियों, हर्ष फौजी चैनल की तरफ से सभी को राम राम। साथियों, जो अभी हेड कांस्टेबल यूनिवर्सिटी की जो 429 वैकेंसी थे उनका रिटर्न एग्जाम कंप्लीट हो चुके हैं। अभी आगे आने वाला जो टेस्ट होगा वो टाइपिंग टेस्ट रहेगा साथियों। तो टाइपिंग टेस्ट में आपकी स्पीड को इंक्रीज कैसे करना है और जो टाइपिंग टेस्ट के अंदर गलतियां होती हैं उनको उन पर किस तरह से काबू पाना है साथियों, मैं इस वीडियो में पूरी तरह अच्छी तरह जानकारी आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को स्किप ना करते हुए या वीडियो से एग्जिट ना होने से पहले पूरी वीडियो को देखकर जाना साथियों, ताकि आपको पूरी जानकारी अच्छे से मिल सके। तो साथियों, मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको कि अपनी स्पीड को इंक्रीज कैसे करना है। जैसे आपकी स्पीड अभी 30 या 25 की स्पीड है, तो साथियों आपने किस तरह से अपनी स्पीड को बढ़ाना है। तो साथियों, सबसे पहले आप जो कंप्यूटर पर टाइपिंग ना करें, अपनी स्पीड जैसे आप शुरू से ही कंप्यूटर पर तैयारी कर रहे हैं उससे स्पीड नहीं बढ़ेगी साथियों। आप जो कोर्ट वगैरह में आपने मशीन देखी होगी साथियों टाइपिस्ट की बगैर बिजली वाली, वो आप उस पर तैयारी करिए। आप 2 महीने लगातार उस पर तैयारी करके देखिए, आपकी स्पीड ऑटोमेटिक अगर 25 की आ रही होगी तो आप 40 की आ जाएगी। आप 2 महीने लगातार उस पर तैयारी करिए। अगर कोई हिंदी की कर रहा है तो हिंदी की, इंग्लिश की कर रहा है तो इंग्लिश वाली पर। तो आप सबसे पहले अपनी जो टाइपिंग की तैयारी है उस मशीन पर करना। और दूसरी बात, आपने जो टाइपिंग करते वक्त आपकी अगर गलतियां ज़्यादा हो रही हैं उस पर आप कैसे उनको ठीक किया जा सकता है, कैसे उनको रोका जा सकता है कि गलतियां कम हो। साथियों, टाइपिंग टेस्ट मतलब टाइपिंग जब आप करते हो तो टाइपिंग में आप मिस्टेक करते हैं, उसका सबसे बड़ी जो मिस्टेक करते हैं वो साथियों आप जो बैक स्पेस यूज करते हो। एक तो ये है कि आप ज़्यादा बैक स्पेस यूज मत किया करो, ज़्यादा हो सके आप बैक स्पेस को जितना कम हो सके आप कम यूज करिए। और उसको बैक स्पेस यूज ही ना हो इसके लिए मैं एक और बता देता हूँ। आप बैक स्पेस का जो बटन है वो कीबोर्ड से हटाई दीजिए, वो निकल जाता है साथियों। आप किसी औजार के माध्यम से उसको कीबोर्ड से निकाल दीजिए। दूसरा, आप अगर गलतियां ज़्यादा कर रहे हैं उसकी एक और वजह हो सकती है कि आप स्क्रीन पर ज़्यादा देखते हैं। आप स्क्रीन पर ज़्यादा मत देखिए। आप किसी जो इंग्लिश की बुक है या हिंदी की बुक है जिसे को देखकर आप टाइप करते हैं उस पर ज़्यादा फोकस करिए। जब आप 2 या 3 लाइन कंप्लीट कर लें तब आप एक बार स्क्रीन पर देख सकते हैं। अपनी आदत बनाइए पेपर में ज़्यादा, कि आप पेपर में देखकर अच्छे से वहाँ पर टाइप कर लें। दूसरा, अपनी उंगलियों पर कंट्रोल करो साथियों, बिल्कुल कनेक्ट कर लो उंगलियों को अपने दिमाग से, कि आपको पता चल जाए कि मेरी मिस्टेक हो रही है। अगर आपसे मिस्टेक हो रही है तो अपने संतुलन को जितना हो सके कूल करिए, कि मैं अपना पूरा फोकस, कहीं विचार मत करिए, पूरा फोकस अपनी टाइपिंग पर लगा दीजिए। तो आपकी मिस्टेक 100% तो नहीं, 90% तो कम हो ही जाएंगी साथियों। और इस वीडियो में एक और बताऊंगा कि कई बार होता है टाइपिंग तो आप अच्छे से कई महीनों से तैयारी कर रहे हैं लेकिन फिर भी आपकी स्पीड नहीं बढ़ रही। इसका कारण है साथियों आपकी उंगलियां स्पीड से नहीं चलती। तो आप अपनी उंगलियों का व्यायाम सुबह और शाम शुरू कर दीजिए, जिससे कि आपकी उंगलियों में ताकत आ जाए और आपकी उंगलियां स्पीड ऐसे इस तरह का भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऐसे हर रोज 2 से 3 मिनट के 2-2, 3-3 मिनट के सेट करिए खाली बैठ करके, या फिर बगैर टाइपिंग न करते हुए आप सिर्फ कीबोर्ड पर ऐसे खाली उंगलियां मारते रहिए। इससे भी आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी हो जाएगी। आपकी मतलब टाइपिंग स्पीड नहीं बोल रहा मैं, टाइपिंग करने की ताकत जो मतलब आपकी उंगलियां नहीं चल पाती ना, तो उससे क्या है आपकी उंगलियां चलने स्टार्ट हो जाएंगी। तो आप ध्यानपूर्वक जब करोगे तो भी आपकी उंगलियां चलेंगी। तो आप ये वाला एक्सरसाइज और हाथों की उंगलियों की का एक्सरसाइज शुरू कर दीजिए। इससे क्या है आपकी जो टाइपिंग का जो स्पीड है वो इंक्रीज हो जाएगी और आप अच्छे से टेस्ट को क्वालिफाई करने योग्य हो जाएंगे। तो साथियों, मैं अगली वीडियो लाइव टाइप करके दिखाऊंगा कि किस तरह आपकी स्टैंडिंग मतलब बैठने की जो पोजीशन है, सीटिंग पोजीशन, वो किस तरह की रहेगी और आप उंगलियों को कीबोर्ड पर कैसे रखना है और किस तरह से बैक स्पेस यूज न करते हुए सीधा फोकस्ड टाइपिंग पर रखना। मैं पूरी लाइव करके दिखाऊंगा टाइपिंग को। ठीक है साथियों, अगली वीडियो मेरी नोटिफिकेशन मिल जाए इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
मेरी वीडियो को शेयर कर दीजिए करें, जिससे कि मेरे को मोटिवेशन मिले और मैं अच्छी अच्छी जानकारी आप सभी के साथ शेयर कर सकूं। तो साथियों, मेरी अगली वीडियो का इंतजार करिए। तब तक के लिए इस वीडियो को मैं यहीं पे विराम देता हूं साथियों। जय हिंद।